हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका टेक विद कुणाल यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको दिखाने वाला हूँ पीट्रॉन के एयरबड्स, जो कि 600 रुपये, 650 रुपये के मैंने मंगाए हैं फ्लिपकार्ट से। और ये रहा उसका डिब्बा। आप इसके अंदर देखें, ये मैं आपको दिखाऊंगा। आप पीट्रॉन के एयरबड्स कैसे हैं, खोल कर ये खोल रखा था मैंने, और आपको दिखाता हूँ इसी के अंदर। ये रहे पीट्रॉन एयरबड्स हैं, बेस बड्स, बीट्स ट्रू वायरलेस स्टूडियो एयरबड्स। और बहुत ही मेरे को सही लगे हैं, 650 रुपये के। और इसके अंदर ये सारी चीज़ें, 34 आवर्स का प्लेबैक टाइम है, स्टूडियो कॉलिंग है, और इम्प्रूवमेंट साउंड है, यानी बेस और मिड और सारी चीज़ एकदम बढ़िया, वॉइस एकदम क्लियर आती है कॉलिंग करने पर भी। और आपको इसके अंदर ये दिखाता हूँ, यहाँ जी का तो ये 2899 रुपये आ रहे हैं, लेकिन ये मेरे को 600 रुपये के हैं, और ये मेड ऑफ इंडिया है। हाँ जी, पीट्रॉन एयरबड्स बेस बिट्स, और यानी बर्ड्स एंड टू, यानी कि इसके अंदर ये चीज़ है। और इसकी वो 6 महीने की वारंटी के साथ है। और ये कम बढ़िया लगे मेरे को। और इसके अंदर यहाँ जगह है 3 mm हाइपर ड्राइवर, और ब्लूटूथ वी वर्जन 5.3, और आईपी रेटिंग X.4, वाटर रेजिस्टेंस है, टच कंट्रोल है, वॉइस असिस्टेंट है, और टाइप सी है इसके अंदर। और ये रे इसका डिब्बा। और अब मैं इनको आपको दिखाता हूँ ओपन करके। ओपन करने के बाद इन्हें दिखाता हूँ कि इसके अंदर क्या क्या चीज़ और क्या क्या चीज़ आती है। ये रहे, अब इन्हें निकाल कर दिखाता हूँ आपको। ये निकाल दिए हैं, ये रही एयरबड्स। और ये है पीट्रॉन के ये इसकी वो है डिब्बी, इसके अंदर आते हैं। और ये इनके एयरबड्स हैं, जिससे साउंड क्वालिटी पता पड़ेगी। और इसके अंदर आपको दिखाता हूँ और क्या क्या चीज़ आती है। जैसे कि इसमें टाइप A टू टाइप C केबल है, जो कि इसको चार्ज करेगी। और इसके अंदर ये कुछ वो हैं जो कि इनके ऊपर रबड़ लगाने के लिए हैं। और हाँ जी, जैसे इसका ये वाला है पीट्रॉन का बी लाउड बी क्लाउड। और इसके अंदर ये वारंटी कार्ड है मेरा। इसको स्कैन करने के बाद यहाँ जी से वारंटी क्लेम कर सकते हैं। मैंने क्लेम कर लिया है, 6 महीने की वारंटी है इसकी। और ये वाला ऐप है पीट्रॉन ओरिजिनल साउंड ऐप, ये वाला ओरिजिनल साउंड ऐप है। इनहेंस योर TWS, यानी कि इसे हाँ जी से स्कैन करने के बाद इसका वो कर सकते हैं ऐप डाउनलोड। मैं आपको ऐप भी दिखाऊंगा कैसे डाउनलोड करके चलाते हैं। इन्हें इसी के अंदर डाल देता हूँ और आपको दिखाता हूँ। एयरबड्स, ये एयरबड्स हैं पीट्रॉन के, ये लिख रहा पीट्रॉन। और इन्हें हाँ जी से खोलने के बाद इधर ये और इसके अंदर डाल देता हूँ इन्हों को। ये रहे, ऐसे लग रही हैं बढ़िया एकदम पीट्रॉन। और ये मेरे 600 रुपये, 650 रुपये के थे। और ये मेरे को 650 में बढ़िया लगे। इसकी बेस और वॉल्यूम और क्वालिटी, साउंड वॉइस, जैसे किसी से कॉलिंग पर बात करते हैं, वो भी इसकी बेस्ट है। और मेरे को न्यू नहीं लगा, जैसे 600 रुपये में बिल्कुल बेकार क्वालिटी है, लेकिन अच्छी है। और इसको मेरे को चलाते चलाते 2 हफ्ते से भी ज़्यादा टाइम हो चुका है। मैंने बहुत ज़्यादा इसको टेस्ट करा है, और एक चार्ज पर ये 2 से 3 दिन चलता है। और जो ज़्यादा ही यूज करते हैं तो पूरा एक दिन चलता है। लेकिन इसके वजह से 34 आवर्स का प्लेबैक टाइम है, यानी कि बहुत ज़्यादा टाइम है, यानी कि आराम से 2-4 दिन चल जाएगी ये एयरबड्स। और इसका कनेक्ट करके दिखाता हूँ मैं अपने मोबाइल से कि इसका ऐप इंस्टॉल करने के बाद। अब मैं इसके अंदर ऐप डाल लेता हूँ प्ले स्टोर के अंदर जाने के बाद, जिससे कि इसे कनेक्ट कर सकूँ। पहले प्ले स्टोर के अंदर जाते हैं और यहाँ डालता हूँ इसका नाम, जो सा ये इसके अंदर देख कर, या फिर इसे स्कैन करता हूँ।
इसका ऐप को स्कैन कर लेता हूँ अपने मोबाइल से, जो कि इसको स्कैन करने के बाद इसका ऐप डाउनलोड कर सकूं। इसका स्कैनर ये रहा। स्कैन करने के बाद यहाँ जी जैसे ये आ चुका है स्कैनर। हाँ जी, जो कि ओपन करता हूँ डायरेक्ट प्ले स्टोर के ऊपर। ओरिजिनल साउंड इसके अंदर जाने के बाद यहाँ जगह से इंस्टॉल कर लेता हूँ। इंस्टॉल हो रहा है ये। और इंस्टॉल होने के बाद आपको दिखाता हूँ कि क्या क्या चीज़ और कैसे कैसे इसे कनेक्ट करते हैं। और डाउन ये हो रहा है। और यहाँ जगह ये हो चुका है 36%। और इसके बाद आगे को ये इंस्टॉल हो जाएगा। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आ रहा हो तो इसको लाइक करें वीडियो को, और चैनल को सब्सक्राइब करें। और आप इसे परचेज करना चाहें ईयरबड्स को, तो ये मैं अपने डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक डाल दूंगा। आप वहाँ जगह से जाकर परचेज कर सकते हैं, या फिर डायरेक्ट ऑफिशियल वेबसाइट पर जाने के बाद इसकी पीट्रॉन की वहाँ जगह से परचेज कर सकते हैं। मैं दोनों तरीके का लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ जगह से जाकर परचेज कर सकते हैं। अगर आपको 600 रुपये में ये बेस्ट ईयरबड्स हैं। इसका मैंने साउंड टेस्ट कर रखा है, और इसके अंदर ही साउंड भी टेस्ट कर रखा है, और बेस भी बढ़िया है, और सारी चीज एकदम बेस्ट चलती है। आप देख लेना अपने लेख। और जो 1000-1500 वाले इनकी, लेकिन बढ़िया रहता है ये वाला ईयरबड्स। मैंने सुना है इसके अंदर साउंड। और यहाँ जी अब ये इंस्टॉल हो चुका है 100%। अभी इंस्टॉलिंग आ चुकी है। इसके बाद इसे ओपन करके दिखाऊंगा मैं आपको अपने मोबाइल के अंदर। यहाँ जी ऐसे ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद ये वाला ऐसा आएगा। और इसके बाद यहाँ जी ऐसे एग्री पर क्लिक कर देना है। और इसके बाद यहाँ जी ऐसे ये सारी चीज ओरिजिनल साउंड आ चुका है। और इस तरह ये आ चुका है ऑप ऑटोमेट ओपन ऑटो पॉपअप, यानी कि आपको यहाँ जी कैसे इसको एयरबड्स को अपना ऐसा करके रख लेना है। और इसके बाद यहाँ जगह से कुछ आएगा तो सही है, ना तो फिर आपको ऑटोमेटिक पॉपअप पे यहाँ जगह जाने के बाद कॉन्फर्म पर क्लिक करने के बाद यहाँ जगह से इसके अलाउ कर देना है सारी चीज़ों को। यहाँ जगह से जैसे ये सारी चीज अलाउ हो चुकी हैं, और यहाँ जगह लोकेशन ऑन कर लेना है। लोकेशन ऑन करने के बाद आपको बैक करना है। बैक करने के बाद आपको यहाँ जगह डिवाइस पर जाने के बाद, और यहाँ प्लस वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ जगह से ये कनेक्टिंग लिखेगा। और इधर से इनको एयरबड्स को निकाल लेना है बाहर को, और देख लेना कनेक्ट चल रही है। वैसे ही कनेक्ट हो चुकी है। और यहाँ जगह ये आ चुका है ऐप इसका, ये आ चुका है ये आइकन। और यहाँ जगह से अलाउ कर देना है सारी चीज़ों को। ये हो चुका है 100% चार्ज कर रखी है मैंने। और यहाँ जैसे इसको गेम मोड ऑन कर सकते हैं और ऑफ कर सकते हैं। और इसके बाद यहाँ जी जैसे मैं ऑन कर देता हूँ, ऑफ है अभी तो इसे ऑफ रखता हूँ। और यहाँ जी जैसे आप इसके अंदर ही लोकेशन भी है इसके अंदर ही। हाँ जी जैसे ये लोकेशन आ चुकी है, जो कि आपके ईयरबड्स खो जाते हैं तो आप इधर से हाँ जी फाइंड डिवाइस पर ऑन करने के बाद कंफर्म कर सकते हैं। और इधर साउंड साउंड आ रहा होगा ईयरबड्स का, ऐसा ही आता है। और इधर ऑफ कर देना फिर आपके। और यहाँ जैसे इसको बैक कर देता हूँ। बैक करने के बाद यहाँ जी से बहुत सारी चीज हैं। आप इधर से बैक करने के बाद ये आ चुका है। इधर ये स्पीकर दबाने के बाद यहाँ जी इक्वलाइजर मोड ऑन हो जाएगा। और यहाँ जी से ये आ चुका है। इसके राइट और लेफ्ट राइट इसके अंदर सेटिंग को ऑन ऑफ कर सकते हैं अपने मोबाइल के अंदर ही। यहाँ जैसे बैक करने के बाद इसका नेम भी चेंज कर सकते हैं आप। यहाँ जी आता आ रहा है पीट्रॉन TWS। मैं इधर इसे रहने देता हूँ। और नेम यहाँ जी कैसे ये सारी चीज आती है। ये 40A ये वर्जन है इसका। और वर्जन के बाद यहाँ जी कैसे ये कनेक्ट हो चुके हैं मेरे एयरबड्स। ये रहे एयरबड्स कनेक्ट हो चुके हैं। और उसके बाद मैं हाँ जी ऐसे बैक करने के बाद आपको एक म्यूजिक सुनाकर दिखाता हूँ। अब इसकी साउंड क्वालिटी को कैसे एक बार देख लेना। इसकी साउंड क्वालिटी तो वैसे तो बेस्ट है, लेकिन
हाँ जी, कैसे मैं ये कोई गाना चला कर दिखा देता हूँ फिल्म। अभी ऐड आ रहा है। एक दिखाया है मैंने अभी। लेकिन वैसे तो इसके अंदर जो है साउंड और बेस और मिड मैंने सुनी है बहुत ही बेस्ट है। और आप इसको परचेज करना चाहें तो परचेज कर लेना। और मैंने आपको इसका ऐप भी दिखा दिया है, एक और बार दिखा देता हूँ कैसे कैसे। और कनेक्टिंग भी मैंने दिखा दी है कैसे कनेक्ट कर सकते हैं। और ये वाला पॉपअप आता है फोन के अंदर। और हाँ जी, कंफर्म कर लेना। और गेमिंग के लिए भी है ये, और वैसे भी। और आप इधर से अपने वॉइस को, म्यूजिक को कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे कि मेरे आज आ रहा है, मैं बैक कर देता हूँ। और इधर से बैक करने के बाद अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसको लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं कोई नेक्स्ट वीडियो में।